क्या आपकी खांसी ने आपकी रातों की नींद हराम कर दी है? चाहे वो सूखी खांसी हो या बलगम वाली, ये एक छोटा सा नुस्खा आपको 3 दिन में असर दिखा देगा। बस आपको करना ये है कि 10 से 15 काली मिर्च को दरदरा कूट लेना है, और अगर सूखी खांसी है तो तवे पर 4 से 5 बूंद देसी घी के साथ इनको 1 मिनट तक भून लेना है। भूनते समय जो इसकी खुशबू है वही आपके फेफड़ों को इतना सुकून देगी, आप बहुत अच्छा महसूस करेंगे। और इन भुनी हुई मिर्चों को आपको चूसते हुए चबाना है। जिन्हें एसिडिटी या जलन की शिकायत है वो गुलकंद का उपयोग करें। दिन में 3 बार आधा चम्मच गुलकंद चबा चबा कर खाएं। खांसी भी गायब और आपका पेट भी ठंडा रहेगा। इस नुस्खे को सिर्फ 3 से 5 दिन आजमाना है, और हाँ, ठंडी चीजों से आपको परहेज रखना है। रिजल्ट मिलने पर कमेंट में थैंक यू लिखना न भूलें, और ऐसे टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।